फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी खांसी रेगुलर होती है दूसरे लोगों के मुकाबले, आप देखते होंगे कि दूसरे लोगों को कभी कभी होती है और आपको हमेशा हो जाती है। अगर आपके साथ ऐसा होता है कि रेगुलर सर्दी खांसी आपको हो जाती है, आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, तो आप हमारी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आज की वीडियो में मैं बता रही हूँ कि सर्दी खांसी से आप कैसे बच सकते हैं, तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रानी और आप देख रहे हैं रानी टिप्स एंड ट्रिक्स। फ्रेंड्स, अगर आपको इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। बेल आइकन को दबाने के बाद आप ऑल को सेलेक्ट कर लें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, चलिए तो मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे टिप्स जिससे आप सर्दी खांसी होने से बच सकते हैं। याद रखिए कि सर्दी खांसी से बचने के लिए मैं टिप्स बता रही हूँ, सर्दी खांसी होने के बाद ठीक होने के लिए नहीं, क्योंकि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। सबसे फर्स्ट टिप है, आप जब भी बात करते हो यानी नहाते हो तो आप नहाने के बाद अपने नाभि को अच्छे से सूखे कपड़े से क्लीन करने दें, उसमें बिल्कुल ही पानी नहीं रहने दें। अगर आपका नाभि गीला रहेगा तो आपको सर्दी खांसी होने का ज़्यादा चांसेस रहेंगे। इसलिए आप जब भी नहाते हैं तो नहाने के बाद आप अपने नाभि को अच्छे से क्लीन कर लें, उसे बिल्कुल भी गीला न रहने दें। और सोते वक्त आप नाभि में सरसों का तेल थोड़ा सा डाल लें। सरसों का तेल आपको 1 से 2 बूंद डालना है, इससे सर्दी खांसी होने के चांस कम हो जाएंगे। सेकेंड टिप है, आप कभी भी ठंडी चीज़ें ना खाएं। अगर आप ठंडी चीज़ें खाते हैं तो इससे आपको सर्दी खांसी बहुत जल्दी ही हो जाएगी। जैसे आप आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स कम से कम लें। थर्ड टिप है, आप फ्रिज से कोई भी सामान निकालकर तुरंत ना खाएं, उसे 10 से 15 मिनट तक छोड़ दें ताकि वो नॉर्मल हो जाए। फ्रिज में रखा हुआ जो सामान है वो बहुत ही ज़्यादा ठंड हो जाता है, इसलिए आप बिल्कुल उसे ना खाएं, उसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। अगर आप तुरंत निकाल कर खाते हैं तो इससे भी आपको सर्दी खांसी होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। फोर्थ टिप है, आप बॉइल्ड वाटर पिए या मिनरल वाटर पिए। आप सप्लाई वाटर या बोरिंग का वाटर को डायरेक्टली ना पिए, उसे बॉयल कर लें। अगर आप कच्चा पानी पीते हैं इससे भी आपके शरीर में बहुत सारे जर्म्स चले जाएंगे, जिसके कारण आपको सर्दी खांसी हो सकती है। इसलिए आप बॉइल्ड वाटर या मिनरल वाटर ही पिए। फ्रेंड्स, फिफ्थ और लास्ट टिप है, आप जब भी बाहर निकलते हैं तो आप माउथ नोज मास्क को ज़रूर लगा लें। आप जब भी बाहर निकलते हैं तो डस्ट उड़ते रहती है या गाड़ी का धुआं रहता है, गाड़ी का धुआं से आपको एलर्जी हो सकती है। अगर आप माउथ नोज मास्क को लगा लेंगे तो डस्ट ऐसा पड़ने की चांसेस कम हो जाएंगे, जिसके कारण आप सर्दी खांसी से बच सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे बताए गए इन सभी टिप्स को ज़रूर अपनाएं और आप अपने सर्दी खांसी होने से बचें। इन सब टिप्स को अपनाने के बाद भी आपको सर्दी खांसी हो जाती है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्योंकि ये आपकी सेहत की बात है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करें। सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।